is good morning everyone, right? We were discussing about tissues, right? Animal tissues, right? In animal tissues we had discussed the different types of the animal tissue, right? Epithelial tissue, theek hai ji. Epithelial tissue is having like five types: squamous epithelial, then columnar, ciliated, glandular, theek hai. We had discussed the one that is the squamous epithelial tissue, right? And the stratified. When the squamous epithelial tissues are lined one another, matlab they will form the multilayered, then this is called the stratified squamous epithelium, right? Acha ye discuss ho gaya tha na. Now what we will discuss, the second is squamous, we discuss. Second is the cuboidal. Squamous, we discuss. Second is cuboidal. Write down the second one, cuboidal epithelium. Right? Cuboidal epithelium. ठीक है जी. These kind of the tissues, these are having the cushioning surface, like ये softness provide करते हैं. Okay, cuboidal, the word cube, structure लिखो. What is its structure? That is cube. Structure is cube shaped. Structure is cube shaped. Location, right, where these are present, these provide the soft nets, that means these will provide the cushion to the delicate parts. Okay, cushion to the delicate parts means you can see it will help like to protect, okay, delicate parts. So delicate parts mein ye help karte hai because they provide the cushioning surface, right? So that means ki they provide cushioning surface. So where they will be present? They will present at the delicate part, and that is the fallopian tube. Write down location, lining in fallopian tube. ठीक है, lining in fallopian tube. क्योंकि eggs and ovaries को वो दे आर वेरी डेलिकेट, सो देयर इज प्रेजेंट द क्यूबॉइडल एपिथीलियम. ठीक है, तो नेचुरली इफ दे आर हैंडलिंग लाइक लाइनिंग इन द फेलोपियन ट्यूब फॉर डेलिकेट पार्ट, दैट मीन क्या इसकी होगा फंक्शन, क्या होगा, व्हाट इज इट्स फंक्शन? हैंडलिंग डेलिकेट मटीरियल. डेफिनेटली दे विल हैंडल द डेलिकेट मटीरियल बिकॉज दे प्रोवाइड द कुशनिंग सर्फेस. ठीक है, लाइनिंग एब्जॉर्प्शन दैट ऑलरेडी वी डिस्कस, दैट आर द जनरल फंक्शंस. सो फंक्शंस, लाइनिंग, एब्जॉर्प्शन, फंक्शंस आर दे प्रोवाइड लाइनिंग, एब्जॉर्प्शन, दीज आर द जनरल फंक्शन. इसके अलावा व्हाट दे विल डू, हैंडलिंग द, यहाँ पे ये लाइनिंग कर रहे हैं फिलोपियन ट्यूब की, सो हैंडल द डेलिकेट मटीरियल. ठीक है, हैंडल डेलिकेट पार्ट्स कर लो, डेलिकेट पार्ट्स, राइट बेटे जी. अब इसकी शेप क्या है, व्हाट इज इट शेप, डायग्राम. क्यूबॉइडल, अगेन बेसमेंट इज देयर, राइट, right, cuboidal, these are cuboidal in shape. Nucleus, and the
साइटोप्लाज्म, सेंट्रली लोकेटेड न्यूक्लियस एंड साइटोप्लाज्म, राइट। लेबलिंग कर लो, सेल मेम्ब्रेन, साइटोप्लाज्म, न्यूक्लियस, ब्लड वेसल एंड बेसमेंट मेम्ब्रेन, ठीक है। ओके बेटा, फर्स्ट वी हैड डिस्कस स्क्वैमस, सेकेंड इज क्यूबॉइडल, नाउ वी विल डिस्कस कॉल्यूमनर एपिथीलियम। After this, we will discuss columnar epithelium tissue. Columnar epithelial tissue. Yes, Jia, unmute yourself, bete. Jia, unmute yourself. Yes, ma'am. हाँ जी बेटे. And what is the location of epithelial tissue? Location of which tissue? Epithelial, bete. Epithelial. Epithelial word is the general that provide lining and absorption. Epithelial means that means that is present on the basement. We already discussed the epithelial tissue that provide the lining. These are also called the lining tissue. Lining tissue. Under that one, the squamous, वो सबका general function ये एक आ ही जाएगा. Because we are talking about epithelium. So lining and absorption is the general function that will we will consider in all. ठीक है जी हाँ. Squamous epithelium tissue. स्क्वैमस एपिथीलियम वही आपको बता रही हूँ ना, स्क्वैमस एपिथीलियम लाइनिंग एज वेल एज एब्जॉर्प्शन, ठीक है। दिस इज द जनरल फंक्शन बच्चे, एपिथीलियम वर्ड का जनरल फंक्शन है लाइनिंग एज वेल एज प्रोवाइड लाइनिंग एंड एब्जॉर्प्शन, वो सभी के अंदर कंसिडर होगा क्योंकि हम उसके सब पार्ट कर रहे हैं, हम एपिथीलियम के सब पार्ट कर रहे हैं, तो दैट इज द जनरल फंक्शन दैट विल बी कंसिडर्ड इन एवरी एपिथीलियम टिश्यू, क्योंकि एपिथीलियम का मतलब ही लाइनिंग है, ठीक है। ओके मैम, जिया जानवी अनम्यूट करो। मैम व्हाट इज बीएम? व्हाट इज बेसमेंट मेम्ब्रेन? बेसमेंट मेम्ब्रेन, मैंने ब्लड वेसल और बेसमेंट मेम्ब्रेन दोबारा नहीं लिखा, राइट। नाउ द थर्ड इज कॉल्यूमिनर एपिथीलियम, थर्ड वन इज कॉल्यूमिनर एपिथीलियम, ठीक है। अब इसकी स्ट्रक्चर क्या है, ठीक है, इसकी स्ट्रक्चर क्या है, अब अगेन द वर्ड इट सेल्फ टेल्स कॉलम्स, ठीक है। कॉल्यूमनर एपिथीलियम दैट इज कॉलम, दैट मीन्स पिल्लर लाइक सिलेंड्रिकल सेल, दिस मीन्स कॉल्यूमनर एपिथीलियम मीन्स पिल्लर लाइक, यू कैन राइट डाउन इन द स्ट्रक्चर, पिल्लर लाइक सेल्स, ठीक है, पिलर लाइक सेल्स या पिलर लाइक सिलेंड्रिकल सेल्स लिख लो, पिलर लाइक सिलेंड्रिकल सेल्स, ये इसकी स्ट्रक्चर में एक पॉइंट हो गया, कॉलम्स, कॉलमनर शेप जो है कॉलम्स, मैं सारा बाद में लिखती हूँ, आप लिखो स्ट्रक्चर, लिखो पहले पिल्लर लाइक, देन लिखो सेल्स आर, मतलब ये आप कर लो पिल्लर लाइक सिलेंड्रिकल सेल्स लाइंग साइड बाय साइड, एक साथ साथ जुड़े होते हैं, लाइंग साइड बाय साइड। सेकंड पॉइंट इसका लिखो स्ट्रक्चर में, सेल्स आर मच टॉलर देन दे आर वाइड, सेल्स आर मच taller white, जितने चौड़े उतने लंबे, right?
अब ये जो कॉलम्स हैं, कॉलम्स थोड़े बड़े बड़े होते हैं. मैं इधर स्ट्रक्चर ड्रॉ करूं, इफ आई एम ड्रॉइंग दिस बेसमेंट मेम्ब्रेन विजिबल है, राइट, हियर इट इज द बेसमेंट मेम्ब्रेन. ब्लड वेसल्स, राइट, कोल्यूमिनर शेप, जितने लंबे उतने चौड़े कॉलम्स, थोड़े बड़े, राइट. राइट बेटे, विजिबल है ना बेटा, डायग्राम इज विजिबल. ठीक है, कॉलम्स लंबे लंबे. अब इसका हमने लिखा सेल्स आर मच टॉलर देन दे वाइड, वो मैंने बना दिया. थर्ड पॉइंट आई एम राइटिंग द न्यूक्लियस इज इलोंगेटेड, न्यूक्लियस इज या इलोंगेटेड न्यूक्लियस, इलोंगेटेड न्यूक्लियस is present near the base, near the base, or you can write the basal part, you can write elongated nucleus present near the base, or we can write the basal part of the cells bears elongated nucleus. ठीक है, अब यहाँ पे elongated word we had written. और नियर द बेस यानी कि ये नीचे बनेंगे, ऊपर हमने न्यूक्लियस नहीं बनाना. तो नियर द बेस दीज आर इलोंगेटेड न्यूक्लियस, लंबे. ठीक है, हम इधर इधर कहीं पे भी बना सकते हैं, इट्स नॉट लाइक दैट कि जैसे मैं बनाऊं. ठीक है, यू कैन ड्रॉ लाइक हियर इलोंगेटेड न्यूक्लियस दैट इज प्रेजेंट नियर द बेस. ओके, then the cytoplasm, columnar epithelium, that means jitne lambe utne hi chode honge ye, and the nucleus is present near the base. Upar ki side pe nucleus nahi banane, and it is elongated, nucleus is elongated. ठीक है, या आप इसको सेपरेट पॉइंट लिख सकते हो कि न्यूक्लियस बिकम्स इलोंगेटेड, देन यू कैन राइट कि दे आर प्रेजेंट एट द बेसल पार्ट, बेस पार्ट. यू कैन राइट डाउन द फोर पॉइंट्स. ठीक है बच्चे, नाउ वेयर दे प्रेजेंट, लोकेशन लेबलिंग कर लेंगे हम. ठीक है, अगेन दिस इज सेल मेम्ब्रेन, राइट, साइटोप्लाज्म, न्यूक्लियस, ब्लड वेसल्स, बेसमेंट मेम्ब्रेन. ठीक है जी, आपने पूरी करनी है लेबलिंग. अब ये प्रेजेंट कहां होते हैं, कोल्यूमनर. देखो उसका मेन फंक्शन हम क्या कर रहे हैं कि इट्स मेन फंक्शन इज लाइनिंग एंड एब्जॉर्प्शन. दैट मींस ये कहां प्रेजेंट होंगे, इट इज फाउंड वेयर एब्जॉर्प्शन एंड सिक्रीशन अक्कर, लाइक इनर लाइनिंग ऑफ द, यू कैन से इंटेस्टाइन. ठीक है, फेरिंग्स, वहां पे ये प्रेजेंट होंगे. सो राइट डाउन लोकेशन, कोल्यूमनर, राइट डाउन, इट इज फाउंड वेयर एब्जॉर्प्शन एंड सिक्रीशन अक्कर. Absorption and secretion occur. So ये कहां पे present होंगे, in the walls of intestine and pharynx. Okay. जिया,
Now, what are the basic functions? Jia, एक मिनट. हाँ, unmute करो Jia. Yes, ma'am. Ma'am, lining and absorption. ये दो क्या हो गए उसके बेसिक फंक्शन राइट जो सभी में आ गए बिकॉज ऑफ द एपिथेलियम लाइनिंग एज वेल एज एब्जॉर्प्शन. एक इसका फंक्शन और होगा वो लिखेंगे हम राइट डाउन फंक्शन लाइनिंग एब्जॉर्प्शन लाइनिंग एब्जॉर्प्शन मतलब पूरी लाइन लिख लेना आप एब्जॉर्प्शन ठीक है. थर्ड पॉइंट हम इसमें क्या लिखेंगे फैसिलिटेट्स द मूवमेंट अक्रॉस एपिथेलियम बैरियर्स इट हेल्प्स इन द मूवमेंट फैसिलिटेट्स द मूवमेंट ऑफ facilitates the movement across epithelium barrier मतलब रास्ते में कुछ भी आएगा epithelium barrier को across करके they will provide the movement okay ठीक है बेटे यहां तक क्लियर है सबको. दिस वाज़ द थर्ड. नाउ वी विल राइट डाउन फोर्थ वन सिलिएटेड कोल्यूमिनर एपिथेलियम. वी विल राइट सिलिएटेड कोल्यूमिनर एपिथेलियम. अब यहां पे देखो कॉल्यूमिनर वर्ड इज देयर दैट मीन्स इट इज सिमिलर टू द कॉल्यूमिनर कॉलम्स की तरह ही होगा सेम एज वी हैड ड्रॉन. अभी जैसे हमने पीछे वाला ड्रॉ करा था लाइक दिस बेसमेंट मेम्ब्रेन राइट ब्लड वेसल्स आर प्रेजेंट सेम लाइक दिस जितने लंबे उतने चौड़े वाइडर सेम उसकी स्ट्रक्चर भी वी विल एक्सप्लेन द सेम स्ट्रक्चर ओवर हेयर same diagram elongated nucleus present near the base cytoplasm is present right same columnar wali same cheeze we had mentioned ठीक है. वी विल मेंशन द सेम थिंग्स एज वी हैड डिस्कस इन द कॉल्यूमनर सेम पॉइंट्स वी विल राइट डाउन. इसकी स्ट्रक्चर में वी विल राइट डाउन द सेम पॉइंट्स एक्सेप्ट द वन एडिशन इज देयर दैट इज सिलिया इज प्रेजेंट लाइक दिस एट द टॉप cilia is present. This cilia is having अभी cilia में ये क्या है this is cilia this is basal granule again cytoplasm nucleus blood vessels basement membrane ठीक है cell membrane कर लेना एक label. yes धैर्य unmute करो धैर्य. मैम जो आपने columnar epithelium का last function लिखवाया था facilitates the movement across the epithelium आगे क्या था बस यही था barrier. okay मैम is it clear. अब ये भी कोल्यूमिनर की तरह सेम ड्रॉ करा हमने बट इसमें डिफरेंस क्या है सिलिएटेड तो वी मेड द सिलिया हेयर सो द सेम पॉइंट्स आर देयर कॉलम शेप स्ट्रक्चर में आप क्या लिखोगे कॉलम शेप ठीक है एज द लेंथ मोर वाइड
same points we will write down. Write down the same points over their structure. We will write down column shaped. Cells are much taller than wide. Nucleus becomes elongated. These are present at the base, near the base. ठीक है, ये सारे पॉइंट्स लिखने के बाद वन पॉइंट वी विल ऐड, सिलिया इज प्रेजेंट एट द टॉप. राइट डाउन, सिलिया इज प्रेजेंट ऑन द टॉप. इज दिस क्लियर? इज दिस क्लियर बेटा? 9C एंड 9D, दिस पॉइंट इज क्लियर? कॉल्यूमनर कॉलम शेप, राइट? कॉल्यूमनर कॉलम शेप, ठीक है, much taller than wide, then nucleus elongated, these are present at the base. Difference kya ek aaya? Ciliated word ki wajah se cilia is present on the top surface. These are the structure point. Theek hai ji? Ab inki location likho. Arya mute karo beta. Location, write down the location where these are present. These are present in the respiratory tract. Respiratory tract. देखो cilia है जो कि movement करेगा, ठीक है, तो these are present in the respiratory tract. ठीक है जी. अब इनके functions क्या है? Again, lining, absorption, same function, movement across the epithelium barrier. ठीक है बच्चे? Anyone is having any doubt? Dharya, you want to ask something? Unmute yourself. मैम इसका एक बार स्ट्रक्चर दोबारा कर दो. किसने पूछा है? धैर्य चड्डा के? धैर्य मैम मैंने चड्डा. धैर्य चड्डा जी आप बताओ मुझे. But is shown in this diagram. मैम डायग्राम से बस इसमें सीलिया और बेसल ग्रेन्यूल ऐड हुए हैं. अच्छा, तो दैट इज द वन पॉइंट द सीलिया इज प्रेजेंट ऑन द टॉप सरफेस. ओके, अदर क्या शेप है उनकी? वर्ड से ही पता लग रहा है. कॉलम शेप. कॉलम शेप. अनदर पॉइंट, मच टॉलर देन द वाइड. अनदर, न्यूक्लियस कहाँ प्रेजेंट है? बेस, नियर टू बेस. Near the base, ठीक है. Nucleus is elongated, so these are the structure point. Okay ma'am. ठीक है, yes. धैर्य आप बोलो. मैम functions में भी कोई difference नहीं है कि function में भी जैसे हमने structure में एक point add किया cilia का, तो function में भी कोई point add है? Function में इसमें कोई वो नहीं change हुआ, because it also help in the movement. Because cilia is present, so it helps in the movement. ठीक है, same ही. Okay. Thank you. Okay बेटा. Right now we will write down the next one. Ciliated columnar bhi ho gaya. Ab hamara fifth epithelium tissue hai, glandular epithelium. So write down the fifth one, glandular epithelium. Glandular एपिथीलियम. अब बच्चे ग्लैंडुलर वर्ड से एक चीज तो हमें पता लग ही रही है कि ग्लैंडुलर क्या है, ग्लैंड्स, है ना. ग्लैंडुलर वर्ड से वन थिंग दैट इज वेरी क्लियर, दैट इज ग्लैंड. वी आर टॉकिंग अबाउट द ग्लैंड्स. दैट मीन्स दीज आर सॉर्ट ऑफ ग्लैंड्स विच विल सिक्रीट, सिक्रीशंस विल अकर. ठीक है, यहाँ पे ग्लैंड वर्ड से पता लग रहा है ग्लैंड्स क्या करते हैं, सिक्रीट करते हैं. ग्लैंड्स क्या करते हैं? सिक्रीट सब्सटेंसेस. ग्लैंड्स सिक्रीट सब्सटेंसेस. ठीक है, अब ग्लैंड्स कहीं अंदर प्रेजेंट होंगे ना, हमारे बाहर ग्लैंड्स भी, ग्लैंड्स आर नॉट विजिबल. जैसे स्वेट ग्लैंड है, सीबेशियस ग्लैंड है, दीज आर नॉट विजिबल. सो ग्लैंड्स कहाँ होंगे? अंदर की तरफ. तो वी विल राइट डाउन इनवर्ड फोल्डिंग. ठीक है, दीज आर इनवर्ड फोल्डिंग ऑफ एपिथेलियम टिश्यू. ठीक है, वी कैन राइट डाउन इन द स्ट्रक्चरल पॉइंट.
राइट डाउन द स्ट्रक्चर सेम पॉइंट्स पहले आप लिखोगे ये देखो सेम आई एम हियर आई एम ड्रॉइंग द ड्रॉ द डायग्राम लुक हियर सेम मैं बार बार ड्रॉ कर रही हूं आपके साथ अदरवाइज मैं एक में शो कर सकती थी अब यहां पे एक वर्ड मैंने यूज किया ग्लैंड्स अंदर की तरफ दैट इज इनवर्ड फोल्डिंग ऑफ एपिथेलियम टिश्यू तो यहां पे एक ऐसी जगह होगी जहां पे ये अंदर की तरफ इनवर्ड फोल्डिंग है ठीक है इनवर्ड फोल्डिंग ऑफ एपिथेलियम टिश्यू ठीक है जी बाकी इसके पॉइंट्स आप मुझे डिस्कस करोगे वन बाय वन यस कौन बताएगा जिया जानवी वेट मैं जिसका नाम लेती जाऊं वो बोलते जाना यस यस जिया जानवी एक पॉइंट बताइए स्ट्रक्चर का एनीवन जिया जानवी अनम्यूट योरसेल्फ बेटा Ma'am, the epithelium is inward folded and the nucleus is elongated near the base. One point. Yes, Gurpal. Gurpal, one point. Yes, Jia, one point. Unmute yourself. Yes, ma'am. Cilia is present at the top. Okay. Yes, Tanveen. One another point. Shape batao iski kya hai? What is the shape? It is column shape. Column shape. That is the one structure. Yes, Gaurav. Other point. It provides lining. Gaurav, can you repeat it? Yes, ma'am. Ma'am, much taller than wide. Taller than wide. Yes, Manya. Yes, Manya. Arshdeep. Pillow-like cylindrical cells lying side by side. Bilkul sahi. Yes, Jia Mago. Yes, Jia. Any other point? Bhavansh, unmute yourself and please speak. So write down the structure that is column shape, yeah, columnar shape, yeah, column shape we will write. Second point we will write more length, less weight. Then what we will write, nucleus become elongated. Fourth point, these are nucleus is present at the base side, but the base, near the base. Okay, cilia is present and on the top, right? और क्या एक पॉइंट एक्स्ट्रा लिखा अब इसमें एक ही पॉइंट का डिफरेंस है ना जो मैंने पहले बोला इनवर्ड फोल्डिंग सो राइट डाउन द नेट पॉइंट राइट डाउन बेटे राइट डाउन सम सेल्स गेट मॉडिफाइड टू फॉर्म एक इसकी स्ट्रक्चर में ऐड कर लो सम सेल्स गेट मॉडिफाइड टू फॉर्म ठीक है कुछ सेल्स अपने आप को मॉडिफाई कर लेते हैं टू फॉर्म ग्लैंड लाइक स्ट्रक्चर्स टू फॉर्म ग्लैंड लाइक स्ट्रक्चर एंड रिलीज सिक्रीशंस कॉल्ड म्यूकस इनवर्ड फोल्डिंग ऑफ एपिथेलियम टिश्यू that are called the glands and they release the secretions that is called mucus theek hai yani ki inke andar secretions hain they release secretions to isko hum kya bolte hain mucus secretions ko hum kya bolenge mucus right bachche baki labeling aapko pata hai sirf yahan pe ek mucus word hum add karenge
एक हम इसका नाम लिखेंगे ग्लैंड, एंड वेयर दिस ग्लैंड इज प्रेजेंट उस सेल का पर्टिकुलर नेम होता है गॉबलेट सेल, गॉबलेट सेल। राइट डाउन, बाकी सारी लेबलिंग वही है, सिलिया, बेसल ग्रेन्यूल, साइटोप्लाज्म, सेल मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस, बेसमेंट मेम्ब्रेन, ब्लड वेसल। थ्री एडिशन हुए इसमें, वन इज ग्लैंड, जिस सेल के अंदर ग्लैंड प्रेजेंट है उस सेल का पर्टिकुलर नेम है गॉबलेट सेल, इट रिलीजेस द सिक्रीशंस दैट इज कॉल्ड म्यूकस। ठीक है, लोकेशन कहां पे है, वेयर दीज आर प्रेजेंट, दीज आर प्रेजेंट इंटेस्टाइन नेचुरली सिक्रीट कर रहे हैं, है ना, इंटेस्टाइन हो गया, एलिमेंट्री कैनाल, स्लाइवा सिक्रीट होता है, तो मतलब स्वेट ग्लैंड, सेबेशियस, सब नंबर ऑफ थिंग्स, सो वी विल राइट इंटेस्टाइन, एलिमेंट्री कैनाल, राइट डाउन लोकेशन, इंटेस्टाइन, एलिमेंट्री कैनाल, लोकेशन इंटेस्टाइन, एलिमेंट्री कैनाल। एक मिनट, ये वाला टॉपिक खत्म कर लें हम, एलिमेंट्री कैनाल, स्वेट एंड सीबेशियस ग्लैंड्स, जो हमारे पसीना आता है वो भी ग्लैंड सिक्रीशंस है इन स्किन, यू कैन राइट स्वेट एंड सीबेशियस ग्लैंड्स इन स्किन। अब इनके फंक्शंस क्या हो गए, बाकी सारे फंक्शंस अगेन लाइनिंग एंड एब्जॉर्प्शन इज सेम, वन अनदर हेल्प इन द सिक्रीशन ऑफ हार्मोन्स, यू कैन राइट फंक्शन helps in the secretion of hormones, ठीक है, helps in the secretion of hormones, sweat, okay बेटे, these are the epithelium tissue, these are epithelium tissue. After that we will discuss the muscular tissue. Tomorrow we will discuss muscular tissue. ठीक है, कोई doubt किसी को यहां तक?